राम राम भाई सर ने रोज की तरह हमारी एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो यार आज गांव की तैयारी कर रहे थे, घर गांव जाने की। पंप उतार लिया, पीछे जुगाड़ से बना रहे थे। देखेंगे भाई पीछे की तरफ ही जुगाड़ बना रहे हैं। इधर ग्राइंडर कटिंग हो रही है इधर की तरफ। सरदार का अरे नहीं ये वो चलो बताओ साइड सारी बेकार करते हैं। बोला रहा गलत तो ना काट दी नहीं तो फिर भी देखो इधर जुगाड़ बनेगा तुम्हारी लगी इधर वाली डाले डिग्री डाली देखो ये बन गया देसी जुगाड़ इसी तरफ का आएगा फेस हो जाएगा। नहीं चलिए ये पूरी साइकिल को बचा रहा है, बड़ी मुश्किल से लाया। वो वाला कहाँ? बड़ी वाली लाओ हिस्सा वो लाओ बोल्ट से वो तो वहाँ जहाँ खड़ा होना तो हो गया, उसके बाद ही तो देखा जाएगा। ले बोले कटर ले बंद कर दे अब कटर उधर रख दे अंदर। A few inches later. कि भाई अब सारा काम फिट हो गया। अब भाई हॉर्न लगाने की तैयारी चल रही है। पापा हॉर्न लगाने लग रहे हैं। हॉर्न सेट बैठ नहीं पा रहा क्योंकि यार पहले वाले हॉर्न की बात तो छोड़ दी, ये हॉर्न की साइज थोड़ा बड़ा है, तो दूसरा हॉर्न जो लगा रहे दोनों सही से बैठ नहीं पा रहे। अब इसका कनेक्शन अलग करना, उसका कनेक्शन अलग करना, ये देखो सही तरीके से बैठ नहीं पा रहा क्योंकि बोल्ट है मोटा। फिर यहाँ पर फिर भाई कोशिश कर रहे हैं पूरी तरीके से, अगर लग जाता है तो ठीक है। अंदर की तरफ एक जुगाड़ देख रहा हूँ मैं कि अंदर की तरफ लग जाए, पर अंदर की तरफ छेद है नहीं। बाकी अभी टेम्परेरी जुगाड़ करेंगे। नीचे की तरफ लगा दी लाइट, टी सा खींच का, परमानेंट कोई जुगाड़ करा नहीं इसका। और उनका भी अंदर से देख रहे, अंदर कुछ जुगाड़ मिल नहीं रहा, इन्हें यहीं पर सेट करेंगे क्योंकि यार जो वायरिंग है वो इनका लोड ले नहीं पाएगी, इनकी वायरिंग अलग से करनी है। तो इसी मारे अभी हमें टेम्परेरी जुगाड़ करना है। तो जो वहाँ देख रहे अंदर की तरफ, वहाँ लग नहीं पा रहा क्योंकि ज़्यादा अंदर हो जाएगा, वहाँ वायरिंग हो नहीं पाएगी।
और बोल्ट डालो उसमें। एक नीचे की तरफ कस रहे पापा, एक मैं कस रहा हूँ ऊपर की तरफ। अब फिर दोनों यार एक साथ लगते तो बात अलग थी। अब देखो कितने अजीब से लग रहे दोनों देखने में। वो हॉर्न लगा सामने का जो आया, अब इसके जो बोल्ट है वो बोल्ट भी नहीं मिल रही, क्योंकि शाम से होगी, सुबह से लगते लगती। तो आपने नेक्स्ट में वीडियो में इसकी हॉर्न की या तो वो चेक करवा देंगे। वीडियो में तो यार चेक करवा नहीं पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में क्योंकि शाम होली, अब यार सुबह लगे थक गए, तो इसी मारा अभी सेट करके रख देंगे हॉर्न ने। फिर यार खाना वाना भी सुबह तक कम ही खाया, इसी मारा यार भूख से भी लग रही थी थोड़ी। हॉर्न का जुगाड़ देख रहे लग जा। ऊपर की तरफ हमने एक लाइट रखी थी, वो भी उसका भी जुगाड़ बैठ नहीं पा रहा। और यहाँ पर देखो पूरी कोशिश करे लगाने की, हॉर्न लग नहीं पा रहे बिल्कुल भी। देखो भाई ये जो सामने लड़का बैठा है, इसका नाम है जंगली, से हम प्यार से जंगली कहते हैं। और ये पूरी ऐबदारी कर रहा है वीडियो में। देखो क्या से तोड़ने की कोशिश कर रहा है, और फिर भी यार हॉर्न लगाने की कोशिश कर रहे हैं, फिर भी हॉर्न लग नहीं पा रहे। तो यार फिर पापा कन्नू कह रहे कि एक ही हॉर्न लगा देते, क्योंकि स्पेस है नहीं, जुगाड़ बनाना पड़ेगा। उसके बाद लाइट भी टाई से खींच के बस ज़बरदस्ती फिट कर रखी। देखो ये जो छोटे वाला हॉर्न है इसे भी लगाना जरूर है, क्योंकि दिल्ली में से हम चला नहीं सकते, और वो वाला हॉर्न यूपी में चलेंगे, क्योंकि अगर दिल्ली में चलाएंगे तो चलान कर सकता है। चलान करने के 100% चांस है का, इसलिए इसी मारा पापा ने एक हॉर्न लगा दिया, एक हॉर्न को कस रहे हैं। फिर उसके बाद अगली वीडियो में देखेंगे कि बढ़िया तरीके से बढ़िया से बढ़िया हॉर्न भी सेट करेंगे बाहर की तरफ। अभी तो हॉर्न हमने 2 ही ला रखे, हॉर्न कम से कम 6 आने, उसके बाद लगाएंगे। तो एक हॉर्न की तो आवाज़ कम आएगा, जब 6 हॉर्न लगेंगे तो आवाज़ और तकड़ी आएगी। तो आप सबसे भाई नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करो।